अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल दी होंडा सेंटर। देखने और सुनने वाले तमाम व्यूज़ को खुशामदीद कहता हूँ। सबसे पहले गाड़ी वीडियो को पीछे करके देख लें कि मीटर में गाड़ी की जो फ्यूल माइलेज आ रही है वो 6.8 किलोमीटर आ रही है पर लीटर में शॉर्ट रूट पे। तो बताता चलूँ कि आज जिस टॉपिक पे हम बात कर रहे हैं, हमारे पास गाड़ी खड़ी है 2018 मॉडल सिविक, और इसमें मसले दो आ रहे हैं। एक तो गाड़ी की फ्यूल की कंजम्पशन जो है वो हाई है, मींस के माइलेज अच्छी नहीं दे रही। सेकंड इस पे जो मसला आ रहा है वो ये है कि गाड़ी की पिक डाउन है। थर्ड नंबर पे इंजन का शोर बहुत ज़्यादा है, और फोर्थ नंबर पे इंजन हीट अप हो रहा है। ये चार मसले हैं इस एक गाड़ी में, जो कि मैं आपसे आज डिस्कस करूँगा अपनी इस वीडियो में। तो काइंडली वीडियो को गौर से देखिएगा। आज आपको डिटेल में बता रहा हूँ। बहुत से लोगों की ये शिकायत होती है कि सर आप हमें स्कैनर पे गाड़ी को क्लियर करना नहीं दिखाते और मतलब वॉइस में बता देते हैं तो हमें समझ नहीं आती। तो वीडियो में आपके सामने मैं कुछ सेंसेस हैं जिनको मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ और इनको मैं चेक करूँगा, और मैं इसकी डिटेल जो है इंशाल्लाह अब लाइव आके आपको दिखाऊँगा और आपके सवालों के जवाब आपको दूँगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ कि इसमें आपने एयर फ्यूल लैम्बडा जो होता है ऑक्सीजन सेंसर से रिलेटेड होता है, उसके सारे फंक्शन आपने सेलेक्ट करने हैं। उसके बाद मैप सेंसर, एयर फ्यूल लैम्बडा आपको नज़र आ रहा है स्कैनर पे सबसे ऊपर है। तो आपकी जो रीडिंग आ रही है आइडियल पे उसको आप चेक कर लें। 1 पॉइंट से ऊपर की रीडिंग अगर आ रही है तो इट्स मीन कि आपका ऑक्सीजन सेंसर जो है वो बिल्कुल ठीक है। अगर 1 पॉइंट से नीचे की आ रही है सिविक में 2017-18 मॉडल में, तो आप समझ आए आपका ऑक्सीजन सेंसर जो है वो डैमेज है। इसके जो आपके आउटपुट वोल्टेज आते हैं इसको भी चेक कर लें आप। उसके अलावा जो इसका LT फ्यूल ट्रिम होता है या ST फ्यूल ट्रिम होता है उसको चेक कर लें। वो अगर आप अप डाउन हो रहा है -0 या -12 या 12 पे, ठीक है, +12 इसमें शामिल नहीं होता, 12 ही होता है। अगर यहाँ तक इसकी रीडिंग आ रही है तो फिर तो आपकी गाड़ी फ्यूल मुनासिब खा रही है। लेकिन ये गाड़ी आपको जैसे कि स्कैनर पे नज़र आ रही है गाड़ी डिस्टर्ब हुई हुई है। तो हम इसका भी राउंड लगा रहे हैं कि हम इसको चेक करने की कोशिश कर रहे हैं कि देख लें गाड़ी भारी है कि नहीं है। तो इसको मैंने राउंड लगाया, गाड़ी बहुत भारी थी और चलने में गाड़ी बिल्कुल मज़े की नहीं थी। तो इसको हमने खोल लिया है, ऑक्सीजन सेंसर हमने खोले हैं, प्लग खोला है, EGR खोला है, थ्रॉटल बॉडी खोली है, मैप सेंसर खोला है, एयर फ्लो सेंसर खोला है, कैम क्रैंक सेंसर, इसके क्रैंक को छोड़ के कैम सेंसर लाजमी साफ़ किया करें, VTEC सेंसर साफ़ किया करें। और मैं अगर गौर करें तो मैं आपको कैटलाइटिक दिखा रहा हूँ, इसमें से कैटलाइटिक निकल के इसमें जाली पड़ी हुई है लॉयल की, आपको नज़र आ रही है वीडियो में। हमेशा याद रखें जिस गाड़ी में अगर कैटलाइटिक नहीं पड़ा हुआ तो उसका फ्यूल आपका सेट हो भी जाए लेकिन आम गाड़ी के मुकाबले में सेटिंग नहीं पकड़ेगा। मींस कि अभी ये 6-7 की एवरेज दे रही है ना, तो इसको मैं सेट करके आपको वीडियो के लास्ट में दिखाऊंगा कि मतलब कितनी माइलेज दे रही है। तो आप इसके प्लग चेक कर लें, जो प्लग पीछे से येलो हो जाए जो वहाँ से ये समझ लें प्लग की लाइफ ख़त्म हो गई है। इट्स मीन कि प्लग हीट अप हो गया और उसका जो है वो लाइफ ख़त्म हो गई, उसकी एवरेज ख़त्म हो गई। ऑक्सीजन सेंसर आप चेक कर लें, गंदा है बहुत ज़्यादा। EGR सेंसर हमने खोला है, बहुत ज़्यादा गंदा है। उसके अलावा थ्रॉटल बॉडी इसकी रिसेंटली किसी ने साफ़ की है बट कैलिब्रेशन नहीं की। एयर फ्लो सेंसर भी हम इसका साफ़ करेंगे। फ़िल्टर मैं आपको दिखा दूँ तो सबसे ख़ास बात होती है इन गाड़ियों में फ़िल्टर की, जो कि बहुत से लोग फ़िल्टर को इग्नोर कर देते हैं कि यार ये क्या काम करेगा। तो मैं आपको बताता चलूँ, फ़िल्टर इस गाड़ी का दिल होता है, हर गाड़ी का दिल होता है। जब आपका फ़िल्टर साफ़ होगा तो आपकी जो ऑक्सीजन है वो साफ़ मिलेगी गाड़ी को। जो एयर आपकी थ्रॉटल के थ्रू इंजन में जा रही है वो बिल्कुल साफ़ एयर जाएगी, और आपका एयर फ्लो सेंसर और ऑक्सीजन सेंसर और EGR वगैरह बिल्कुल एक्यूरेट काम करेंगे। तो आपको नज़र आ रहा है अभी आपकी रीडिंग, आप रीडिंग को चेक करें, अभी की रीडिंग और पहले की रीडिंग में आप फ़र्क देख लें, आपको समझ आ जाएगी। एयर फ्यूल रेशो जो थी उसमें डाउन थी, उसमें जो थी वो येलो ग्राफ में थी, अभी ग्रीन ग्राफ में आ गई है। इंजेक्शन जो आपकी फ्यूल की आ रही थी इंजेक्टर्स की, वो पहले 2.67 पे थी या 5.7 पे थी, आप वीडियो को पीछे करके देख लें। इस अभी जो है वो 3.45 पे। इट्स मीन कि फ्यूल 100% ओके हमने कर लिया। ये सीखने के लिए आपको टाइम लगेगा, लिहाजा मैं थोड़ी थोड़ी चीज़ें एक टॉपिक पे आपको डेली बताऊंगा तो आपको तब जाके समझ आएगी। तो वीडियो आप देखें, हम गाड़ी को ड्राइव कर रहे हैं, फ्यूल माइलेज जो है वो 13.7 पे है, ठीक है। अभी गाड़ी मैंने
मैंने इधर से अपनी वर्कशॉप से निकाली है तो गाड़ी बिल्कुल 100% परफेक्ट हो गई है, माइलेज भी अच्छी दे रही है और गाड़ी की जो पिक है वो भी मज़ेदार हो गया। तो आई होप सो आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को शेयर करना मत भूलें। फिर हाज़िर होऊंगा, तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।